So welcome back. This is your lecture 11 of Shares and Debentures, CAAP, CMA Intermediate, June 2022 attempt. ठीक है, तो हमारा लेक्चर 11 ऑफ शेयर्स एंड डिबेंचर्स से हम इलस्ट्रेशन 7 से स्टार्ट करेंगे. सो आई हैड टोल्ड यू कि ये एक मॉडल इलस्ट्रेशन है जिसमें यू हैव गॉट एवरीथिंग. इसमें इंटरेस्ट भी है, इंटरेस्ट ऑन कॉल्स इन ईयर्स, सारी चीजें कवर्ड है मोर ऑर लेस. ओके, सो दिस इज अ गुड प्रॉब्लम फ्रॉम एज अ मॉडल फॉर अस. सो चलिए, फर्स्ट लेट अस रीड दिस प्रॉब्लम. ठीक है, पढ़ते हैं इसको. ऑन 1 May 2014 दिस कंपनी इश्यूड 5000 इक्विटी शेयर्स ऑफ 100 ईच. ओके, चलो ठीक है. एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, फर्स्ट कॉल, लास्ट डेट फिक्स फॉर पेमेंट इज 31st July. ओके, एंड फाइनल कॉल इज 30, लास्ट डेट फिक्स फॉर पेमेंट इज 30th August. ओके, एंड यहां पे इफ यू सी दिस टोटल इट अप, यू विल कम टू नो दैट यहां पे कोई प्रीमियम नहीं. ओके, इट्स टोटलिंग 100, तो प्रीमियम इज नॉट देयर इन दिस प्रॉब्लम. ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया. चलिए, लेट अस रीड अहेड. Applications were received on 15th May. Okay, this was only when applications were received back. Okay, for 6,000 shares. Now, how much shares they had issued? 5,000 shares. So 100 more they have received. So this is called oversubscription. Okay, so such cases are called as where whatever you have issued and you have received more applications, it is called as oversubscription. Okay. And if you receive say less than 5,000 shares, it is called as under subscription. Okay. These are the two terms. So, yahan pe for 6,000 shares aapko mila, and allotment was made on 1st June. Okay. So, ye kab received hua, this date is irrelevant hamara. Okay. Ye date se koi matlab nahi, kab mila. Okay. So, ab now here, dekhiye, allotment made on ka jo matlab hai na, इसका ये मतलब नहीं है कि अलॉटमेंट की एंट्री ये क्या ये अमाउंट मिला है करके. ओके, सो व्हेन योर एप्लीकेशन मनी इज रिसीव्ड, यहाँ पे टू टर्म्स आर क्लोज बट यू शुड नो, व्हेन यू रिसीव एप्लीकेशन मनी, राइट, रिसीव एप्लीकेशन मनी. ओके, से यू हैड 5,000 शेयर्स एंड यू हैव रिसीव्ड फॉर application for 6,000 shares. Okay, then maybe whatever you do, you say you reject 100 and this 5,000 money you will accept, right? You will give the 5,000 shares to these people. What you will do, you will accept their application money. Okay, so jo balance will reject it. Okay, accept karke. So, यहाँ पे योर एप्लीकेशन एंट्री गेट्स कंप्लीटेड. ठीक है, ये पैसे मुझे मिले हैं, यू ट्रांसफर इट टू शेयर कैपिटल अकाउंट में. शेयर कैपिटल में आप डाल देते हैं कि यू रिकॉग्नाइज कि दीज आर माय 5,000 शेयर्स. इस प्रोसीजर को हम बोलते हैं अलॉटिंग शेयर्स. ओके, 5,000 पीपल वेर अलॉटेड शेयर्स, वैसे पीपल वेर अलॉटेड शेयर्स. सो हियर ऑल्दो द टर्म अलॉटेड इज यूज, अलॉटेड यहाँ पे इनको दिया गया है वो बोल रहा है, अलॉटमेंट की एंट्री की बात नहीं कर रहा है. ठीक है, सो बी केयरफुल अबाउट दिस कि ये वर्ड एप्लीकेशन के साथ यूज होता है कि वी हैव गॉट दिस मनी, वी हैव अलॉटेड द शेयर्स. इट डजंट मीन दैट वी हैव रिसीव्ड अलॉटमेंट इंस्टॉलमेंट. ठीक है, ओके, क्लियर. ओके, सो हियर अलॉटमेंट वॉज मेड ऑन 1st June. ओके, सो दे ट्रांसफर टू शेयर कैपिटल ऑन 1st June, राइट. देन एप्लीकेंट्स फॉर, so we are down how much now, 5,000, right? So we can only give 5,000 shares, we cannot give 6,000 to all, correct? So how we have to give, they are telling us. कैसे हम देंगे वो हमको बता रहे हैं. ठीक है, तो ये जो है आपके 2,500 shares को पूरा full दे दिया. ठीक है, 2,500 applications जो मिल गए उनको full allotment कर दिए. Then next what we did is 3,000 शेयर्स जो है उनको 2,500 दिए हमने. ठीक है, सो
2500 plus 3000, 5500 हो गया, 500 more are there, correct? So those 500 we have rejected. So उनको 500 को पैसे वापस कर दी. We have given them the money back. 500. Other 2500 fully we have allotted. And for other 3000 we have allotted 2500. So this one, no, 3000 you are allotting 2500. Okay. So now this procedure is called pro rata allotment in all. Okay. Here you are allotting shares in some proportion. Right? 3000 ko you are giving 2500. So this particular thing is called iske term hai pro rata allotment. Matlab pro rata means proportionate allotment. Theek hai. Okay, to isme kya karenge? Aapko 3000 shares ka amount milega. You will get amount for 3000 shares, correct? But for application you need only 2500 application amount, right? What will be 2500 application amount? 2500 into 20, correct? This is what you will need for application. What about the other 500, which is extra? That 500 into 20, that will be adjusted in allotment. So in allotment, they have to give that much less amount. ठीक है? So we will see that. मैं आपको जस्ट बता के चल रहा हूँ यहाँ पे कैसे करते हैं prorata allotment. Okay, so this part है ना यहाँ पे इसको बोलते हैं prorata allotment. This thing, proportionate allotment. Word याद रखना है, बस prorata बोलते हैं इसको. ठीक है. अब नाउ यहाँ पे कब मिला आपको ये एप्लीकेशन? शेयर कैपिटल में पोस्ट हो गया. फिर अब नाउ एप्लीकेशन हैज बीन पोस्टेड टू शेयर कैपिटल, राइट? सो नेक्स्ट इज व्हेन विल दे डू द अलॉटमेंट? बैलेंस अमाउंट, ओके, बैलेंस अमाउंट ड्यू ऑन अलॉटमेंट वाज रिसीव्ड ऑन 15th June. ठीक है. सो बैलेंस अमाउंट was received on 15th June. So, आपको अलॉटमेंट के सारे पैसे जो है 15 जून तक के आपको मिल गए आपको. ठीक है. जैसे वो लोग ये अलॉट करते हैं शेयर्स, एप्लीकेशन को पोस्ट करते हैं, नॉर्मली अलॉटमेंट इज इमीडिएटली कॉल्ड फॉर. ठीक है. तो अलॉटमेंट जैसे आपको शेयर्स मिल गए, ठीक है, आप नेक्स्ट दे दीजिए, जस्ट कॉल फ्रॉम देम कि वी हैव अलॉटेड यू द शेयर्स, प्लीज सेंड योर नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट. तो वो लोग दे देते हैं. सो नॉर्मली आफ्टर एप्लीकेशन इज पोस्टेड टू शेयर कैपिटल, अलॉट फर्स्ट इंस्टॉलमेंट काफी जल्दी मिल जाते हैं. ओके, इमीडिएटली. द कॉल्स के लिए थोड़ा टाइम लगता है, कंपनी कॉल्स देम एज एंड व्हेन नीडेड, जब चाहिए तब कॉल करते हैं. ओके, ठीक है, यहाँ तक चलो. ओके, नाउ कॉल्स कब? कॉल्स वेर मेड ऑन 1st July. ठीक है, इफ यू सी हियर, फर्स्ट कॉल आपका किया है उसने 1st July. ठीक है, और यहाँ पे देखेंगे आप लास्ट डेट फिक्स फॉर पेमेंट इज 31st July. ठीक है, दैट मीन्स 1st July को कॉल तो किया मैंने, लेकिन उनको 31st July तक मैंने टाइम दे रहा हूं देने के लिए. ओके, तो अब यहां पे एक बात याद रखना जो है कि जिसने 31st July के अंदर दे दिया उसको तो मैं इंटरेस्ट नहीं लूंगा, करेक्ट? एनीबडी हु इज गिविंग मी द मनी बाय 31st July, आई वोंट चार्ज इंटरेस्ट, करेक्ट? बट इफ एनीवन गोज बियॉन्ड 31st July, ओके, आई विल चार्ज इंटरेस्ट फ्रॉम 1st of July, ओके, नॉट फ्रॉम 31st of July. तो 31st इज ओनली द पीरियड आई एम गिविंग टू देम फॉर कन्वीनियंस. ओके, चलो यू पे इन दिस 15 डेज, यू पे इन दिस 30 डेज. ओके, बट द ड्यू डेट इज समथिंग एल्स. सो इफ यू आर डिफॉल्टिंग, आई विल नॉट चार्ज इंटरेस्ट फ्रॉम हियर. ओके, इफ आई चार्ज इंटरेस्ट फ्रॉम हियर देन व्हाट विल हैपन? एवरीवन विल गिव मी वेरी लेट, राइट? नोबडी विल गिव मी ऑन 2nd of July, 3rd of July, nobody will give me, right? They'll all think कि चलो ठीक है, हम last में हम भी देते हैं करके, right? So which is why यहाँ पे this is only a range you are giving for their convenience, ठीक है? जो इसके बाहर जाता है, anyone who is not paying by 31st July, इसके बाहर जो निकल जाता है, I will charge interest from the 1st of July. तो ये 30 days का benefit you will not get, ठीक है? Remember this point. एंड लॉजिक भी है उसमें, ठीक है? बिकॉज ये तो सिर्फ आपको कन्वीनियंस के लिए मैं दे रहा हूँ प्रिंट, चलो आप इतने दिन में देते, आप जब नहीं दे रहे हैं तो जब आपको कॉल किया तब से इंटरेस्ट दो आप, ठीक है? यू गिव मी इंटरेस्ट फ्रॉम व्हेन आई हैव कॉल्ड. ओके, चलो ठीक है. सो देन ओके, सो ये 1st July, सिमिलरली दिस इज 1st August, ईयर अगेन डेट इज 30th, ठीक है? सेम लॉजिक जो मैंने बताया.
Now there are two call scenarios. One shareholder did not pay first call on 150 shares. ठीक है? In 150 shares, he did not pay first call. That is, it was arrears. He paid with the final call together. ठीक है? जब final call दिया, उसके साथ he paid it with an interest of 5% per annum. Okay. So यहाँ पे interest भी है आपका. But जैसे I have already told you, you will not have problems which are so big. Like this, for this problem, they have to give at least 12 marks. नहीं तो they won't be able to give a proportionate time for it. ठीक है? तो इसीलिए आपको इतने बड़े problems नहीं आते हैं. But this is good. हमको जैसे सारा ढांचा एक में मिल गया तो हमारे लिए it's good from a learning point of view. Interest देना है 5% per annum. ठीक है? Another shareholder holding 100 shares did not pay final call money. Till the end of accounting year, आपका accounting year खत्म हो रहा है इनका कब हो रहा था? 31st October. अलग अलग companies का अलग अलग होता है, ठीक है? Right, तो मैं जिस company में पहले काम करता था, उसका 30th September accounting closure था. तो अलग अलग हर company का जो year है, it's not the same as your tax year, जो हमारा financial year होता है. भले उनका tax उस year में compute होगा, that is another thing. But every company, especially foreign companies, na, unka alag-alag year hota hai. They all have different year closings. So here, 31st October is the year closing. Okay. So at the end of the year, you will pass whatever is unpaid and all accruals वगैरह करते हैं ना हम लोग. Whatever is outstanding, whatever paid in advance, वो सारे treatment you do at the end of the year. Correct adjustments. तो ये करना है हमको the last 100 shares के लिए. So 100 shares he paid the first call but he did not pay the final call. ठीक है? अब pay नहीं किया है तो उसका भी interest कितना due है that we will bring to book. ठीक है? 5% के हिसाब से यहाँ तो दे दिया already. Now see, he is saying show cash book and journal entries. ठीक है? The previous problem मैंने बताया था, आज भी we had Shivam's question on this. ठीक है? कि जब भी आपको cash book अलग से पूछता है, whenever they ask you cash book separately, तो ऑल बैंक एंट्रीज जो है वो आप कैश बुक बैंक कॉलम में पोस्ट कर देंगे. ऑल बैंक एंट्रीज, तो आप इन जर्नल एंट्रीज विल ओनली शो नॉन कैश एंट्रीज. ठीक है? ये करना, ऐसा पूछा तो. बट इफ इन प्लेस ऑफ दिस दे आस्क यू ओनली जर्नल एंट्रीज, देन नो नीड टू प्रिपेयर कैश बुक. यू कैन जस्ट गिव आवर नॉर्मल जर्नल एंट्रीज विद बैंक, स्टार्ट विद बैंक अकाउंट, डेबिटेड टू शेयर एप्लीकेशन एंड ऑल एंट्रीज लाइक दैट. Now, for your ease, the way I am teaching you is, ठीक है, कि मैं आपको journal entries we do in the normal way, ठीक है, bank account से लेके I do it like that. End में मैं सारे bank को काट के, मैं bank account entries को काट के I post it to your cash book, आपको दिखाने के लिए कि ये है. So and that's a good way actually. आप rough में जो है, short में आप जल्दी से आप लिख सकते हो entries ये तो आपको सामने रहेगा. You will have rough sheet, right? Then you can prepare cash book. उसको देख के आप cash book बना सकते हो, बाकी entry यहाँ post कर सकते हो. Rough में जो लिख रहे हो उसमें ज़्यादा time waste नहीं करना, just एक structure जल्दी बनाना. Okay? So clear? ये हमारा problem है. Now we have completed the problem. Problem को कभी भी ध्यान से पढ़ना, problem पढ़ने में जल्दी नहीं करना कभी भी. Okay? Problem गलत पढ़ ले यानी गए काम से. ठीक है? So take your time, अच्छे से पढ़ना problem. और मैं एक और चीज करता हूं, जब मैं प्रॉब्लम्स, व्हेन आई रीड प्रॉब्लम्स, ठीक है, आई कट सर्टेन थिंग्स जो जो इररिलेवेंट है. ठीक है? इफ यू वांट यू कैन डू दैट. जैसे यहाँ पे एप्लीकेशंस वेर रिसीव्ड, ठीक है, तो यहाँ पे ये डेट का रिलेवेंस नहीं है, तो आई जस्ट कट दीज थिंग्स जो जो नहीं है. ठीक है? तो इस तरह से दिस इज माई स्टाइल, आई जस्ट बोल रहा हूँ. ऑफकोर्स इफ यू वॉन्ट आप ये कर सकते हो. चलो तो क्या करते हैं, सबसे पहले टैबुलेट द प्रॉब्लम. आपको मैंने बताया है कि एज सच आपको सेपरेट मार्क्स अलॉटेड नहीं है टैबुलेशन के लिए. ठीक है? सो दिस इज फॉर योर ओन गुड. सो स्पेंड ओनली दैट मच ऑफ टाइम एज इज नेसेसरी टैबुलेशन. लेकिन अच्छा टैबुलेशन होना चाहिए उतने, जैसे उसको ज्यादा ब्यूटिफिकेशन मत कीजिए. डोंट डू ब्यूटिफिकेशन ऑफ इट. ठीक है? ओके, तो ये ओके, लेट्स सी. चलो अब हम करते हैं प्रॉब्लम. अभी थोड़ा लेट्स जो हु हैज ड्रॉन दिस.
मैंने रिटायर, चलो ओके ठीक है। तो टेबुलेशन में फर्स्ट हम व्हाट वी डू इज शेयर्स 5000 ठीक है, फेस वैल्यू कॉल्ड अप अमाउंट यहाँ डालना है, फुल 100 इज कॉल्ड अप एंड दिस इज योर अमाउंट, सो यू नो द टोटल शेयर कैपिटल ये, ओके। देन नेक्स्ट व्हाट यू डू इज द फोर इंस्टॉलमेंट्स ठीक है, यार वी हैव पुट ओनली फेस वैल्यू एंड प्रीमियम वैल्यू बोथ आर सेम, देयर इज जीरो प्रीमियम ठीक है, जो प्रीमियम का और एक लाइन आता था दैट इज नॉट देयर ठीक है, सो टोटल इज 100 ऑल टोटल इज कॉल्ड अप ठीक है। देन नेक्स्ट इज विल गो फॉर अरियर्स ठीक है, फर्स्ट अरियर्स इज आपका कितना 150 है ठीक है, फर्स्ट कितना शेयर होल्डर था 150 था ना फर्स्ट वाला, और सेकंड केस में 100 था, यू वांट टू सी मैं बताता हूँ, देयर आर टू अरियर्स करेक्ट, एक फर्स्ट कॉल में एक इसमें, सी फर्स्ट कॉल में 150 है यहाँ पे राइट, और फाइनल कॉल में 100 है ओके। डेट हम देखेंगे तो फर्स्ट आप अमाउंट लिख लो क्या है ओके, सो अमाउंट क्या रहेगा इसमें 150, फर्स्ट कॉल का ड्यू कितना है आपका ये 150 into 20 is 3000 ठीक है, डन। अब सेकेंड वाला देखते हैं, फाइनल कॉल में कितना था आपका 100, कितना मिलना था आपको 30 करेक्ट, 30 into 100 या भी 3000 ठीक है। अब इस प्रॉब्लम में एडवांस नहीं है, सिर्फ अरियर्स है हमारे पास ठीक है, इसलिए एडवांस वाला ब्लॉक है ठीक है, इसमें कुछ नहीं। तो अब हमको चलिए थोड़ा अब टेबल को मैंने ब्रेक डाउन किया है नीचे ओके, बिकॉज जैसे मैंने बोला प्रिंट में नहीं आता है वो, तो अब सेम टेबल इज कंटिन्यूइंग ठीक है आपका। अब चलो इंस्टॉलमेंट अमाउंट ड्यू इसको कैसे निकालेंगे, ये आपका 5000 ठीक है इंटू 5000 इंटू 20 आपका एप्लीकेशन हो गया, 5000 इंटू 30 ये हो गया, इस तरह से यू टेक आउट यू विल गेट दीज फोर वैल्यूज ठीक है, ये निकाल लिए हमने गॉट इट, सीधा सीधा जैसे हमने ड्यू एंट्री निकाल दिया। अभी पेड में वी नो दैट फर्स्ट टू में कुछ था ही नहीं हमारा ठीक है, नहीं ओके फर्स्ट टू में ऐसा हमको अरियर्स कुछ नहीं था ठीक है, बट एप्लीकेशन में हमको 6000 के मिले राइट, यू गॉट 6000 इंस्टेड ऑफ 5000 करेक्ट, सब 6000 में चलो अपन देखते हैं, तो हियर वी कैन से दैट आपका एप्लीकेशन एप्लीकेशन कितना मिला हमको 6000 ओके 6000 शेयर्स का ठीक है, आपने अलॉट कितने किए एक्चुअली 5000 ठीक है, तो 1000 आपका एक्स्ट्रा एप्लीकेशन से ठीक है, योर एक्स्ट्रा एप्लीकेशन आर 1000 ठीक है, इसमें से हमने क्या किया 500 को रिजेक्ट कर दिए, 500 को हमने एडजस्ट किए प्रोरेटा वालों का करेक्ट, तो चलो ये कितना होगा बताइए, 500 इंटू 20 रह गए करेक्ट ठीक है, 10000 ठीक है, तो 10000 एंड 10000 विल बी बोथ द अमाउंट्स ठीक है, तो यहाँ पे 10000 रिफंडेड में आएगा, 10000 एडजस्टेड में ओके समझ गया, ये 10000 कैसे आया, 10000 कैसे आया ठीक है, ये 500 शेयर्स का एप्लीकेशन अमाउंट है, ये 500 शेयर्स का एप्लीकेशन अमाउंट है, जो 3000 वालों को हमने 2500 दी, दोस 3000 एप्लीकेशंस फॉर व्हिच वी हैव गिवन 2500 दैट इज द सेकंड वन एडजस्टेड ठीक ओके, सो नाउ दिस मच मनी दैट 3000 पीपल हु वुड हैव बीन अलॉटेड 2500 शेयर्स, सो दिस मच ऑफ मनी दे नीड नॉट पे इन अलॉटमेंट बिकॉज़ दे हैव ऑलरेडी पेड इट गॉट इट ठीक है। नाउ चलिए लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज इंटरेस्ट ठीक है, नाउ लेट अस सी हाउ टू कैलकुलेट इंटरेस्ट, नाउ चलो इवन बिफोर इंटरेस्ट हियर द थर्ड वन ड्यू वॉज 1 lakh एंड दिस मच वॉज अनपेड करेक्ट अरियर्स, सो 1 lakh माइनस 3000 विल गिव यू दिस मच ओके, लास्ट वन 1,50,000 अरियर्स वॉज दिस मच, सो माइनस करेंगे 1,40,000 यू विल गेट ठीक है, सो वी गॉट ड्यू एंड पेड बोथ, नाउ ओनली थिंग इज यू हैव टू कैलकुलेट दिस इंटरेस्ट
Okay, so let us first see the period of interest. Okay, let's see for first column. So calls was made in, ठीक है, call was made on 1st July, okay, and he paid it along with final call, correct? Call was made on 1st July and he made the payment with the final call, right? So the what is the last date fixed for final call? It is 30th August, ठीक है? So here you can just, you know, assume whenever he's paying, say for example, he is paying on 30th August is what you can take that assumption, because it has not been given here when he has paid, okay, exact date. Okay, so what we'll do is from 1st July to 30th August, July, August, 2 months interest will charge. Yes, Shivam, any question you had? No, sir. Okay, okay, fine. ठीक है, सो एवरीवन अंडरस्टूड व्हाई 2 months इंटरेस्ट, बिकॉज सी अगेन आई एम रिपीटिंग द कॉल्स वर मेड ऑन 1st July, सो टेक्निकली द टाइम स्टार्ट्स ऑन 1st July, ओके, सो नाउ वेन एवर ही इज पेइंग, ओके, वी विल चार्ज द इंटरेस्ट अकॉर्डिंगली, ओके, सो वी विल अज्यूम नाउ दैट ही हैज पेड ऑन 30th August, बिकॉज नाउ वी डू नॉट नो द एग्जैक्ट डेट, so which is why it will be 2 months, ठीक है, so 2 months will be the date for first person, fine, ये इसमें कोई doubt नहीं, now I'll go with the second person, okay, now second person ने क्या किया था, देखिए last date fixed for payment is now 30th August, because calls was made on 1st August, okay, so now in this case, ठीक है, यू कैन डू टू थिंग्स, और आपका व्हेन इज द बुक क्लोजिंग, बुक क्लोजिंग इज बाय 31st अक्टूबर, ठीक है, बुक इज बीइंग क्लोज बाय 31st अक्टूबर. देखिए अब ये कंपनी का इट इज देयर ओन पॉलिसी कि वो इंटरेस्ट को कैसे चार्ज करते हैं, ठीक है, उसका ऐसा कोई रूल्स नहीं है, सो इफ यू स्टार्ट विद 30th अगस्त एज द एंड डेट, ठीक है, देन यू विल हैव टू चार्ज इंटरेस्ट फॉर 2 months, ओके, इफ यू assume that the policy is such that they'll charge interest from 1st August, then it will be 3 months. Okay? See, normally companies are not very harsh towards shareholders. One example is, आप देखते होंगे कि calls in arrears का interest कम रहता है. Calls in advance का interest जो है ज्यादा रहता है. So calls in advance interest is more. So company pays more if it is in default. But when shareholder is in default, company charges less. ठीक है, सो दैट इज द थिंग, सो योर स्टडी मटेरियल हैज अज्यूम्ड दैट इट इज फ्रॉम 30th अगस्त फॉर 2 months, ठीक है, इन माय सॉल्यूशन आई हैव अज्यूम्ड दैट इट इज फ्रॉम 1st अगस्त, सो आप लोग यू कैन चूज अकॉर्डिंगली, लॉजिक आई हैव टोल्ड यू, ठीक है, तो इफ यू गो बाय दिस, लाइक बाय दिस, नॉर्मली दिस हैपेंस, व्हाट दे हैव डन इज करेक्ट, बट जस्ट मैंने आपको आई वॉन्टेड टू गिव यू बोथ द पर्सपेक्टिव, सो दैट्स व्हाई ये आपका रहेगा, इन दिस केस, सो बोथ केसेस में आपके 2 months इंटरेस्ट आएंगे उसके, ठीक है, जो सेकेंड वाला है आई हैव डन इट बाय 3%, क्योंकि मैंने क्या अज्यूम किया है, आई हैव अज्यूम दैट 1st अगस्त से वो लोग चार्ज कर रहे हैं इंटरेस्ट टिल 31st अक्टूबर, ये अजम्पशन से मैंने किया है, ओके, बट आपके स्टडी मटेरियल में किया गया है फ्रॉम 30th अगस्त, ठीक है, चलिए तो ये हो गया आपका, नाउ वी गॉट द इंटरेस्ट पीरियड ऑल्सो, ठीक है, यहाँ पे मैं भी आपको बता देता हूँ कि दोनों पॉइंट ऑफ व्यू आपको आना चाहिए, इसलिए मैंने बताया, ओके, नाउ दिस 25 हाउ इट हैज बीन कैलकुलेटेड इज दिस 3000, ओके, दिस 3000 इनटू 5% इनटू 2/12, ठीक है, 3000 इनटू 5% इनटू 2/12, नाउ सिमिलरली अंडरस्टूड, द सेकंड वन इज आई हैव जस्ट टेकन 3%, वाज योर स्टडी मटेरियल इज डन इज 2%, सो यू कैन डू द सेम, ठीक है, मैंने बस दिस जस्ट अ पर्सपेक्टिव मैं आपको अभी बता रहा हूँ, बट यू नो मैंने गिव यू द नोट्स, आई विल यू नो गिव यू द सेम एज पर स्टडी मटेरियल, ठीक है, तो ये आपको स्टडी मटेरियल के हिसाब से 25, तो बेस्ड ऑन योर अजम्पशन ये 37.5 या 25 रह सकता है, ठीक है, तो चलिए आई एम गोइंग बाय 2%, ठीक है,
सो नाउ चलो ये टेबल इज रेडी नाउ. चलो अब हम एंट्री करेंगे. ठीक है, दिस टेबल बनाना ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है. वंस यू नो दिस टेबल आगे का काम हमारा आसान है. सो व्हाट डिड आई से कि हम व्हाट विल यस यस यू सर. बट ये 31st जो हम अगस्त से पकड़ रहे सर, ये ज्यादा लॉजिकल होता है ना सर. हाँ वो ज्यादा लॉजिकल है. फर्स्ट वन वी डिड द सेम फॉर द फर्स्ट वन वी डिड द सेम या करेक्ट वी डिड द सेम इंटरेस्ट ऑफ जुलाई. नहीं फर्स्ट में, लेकिन फर्स्ट में हमने क्या किया ना, फर्स्ट में बेसिकली उसने कब दिया वो है. तो फर्स्ट का केस अगर आप देखते हो तो बाय लॉजिक जैसे इसमें फर्स्ट अगस्त को उसने दिया, फर्स्ट अगस्त का अमाउंट उसने दे रहा है, मान लीजिए आप 40 डेज के बाद दे रहा है तो 40 डेज का लोगे, 80 डेज के बाद दे रहा है तो 80 डेज का लोगे. सो एज सच हमने सेकेंड डेट में हमने फोकस नहीं किया उसमें. ठीक है, तो जब भी वो दे रहा है जैसे उसका हम ड्यू जो मान रहे हैं, ड्यू मान रहे हैं फर्स्ट से, हम ड्यू मान रहे हैं उसका फर्स्ट केस में. करेक्ट, क्योंकि जब फर्स्ट केस का उसने अगर अगस्त में दिया है उसने, तो आप 31 जुलाई से अगर मानते तो एक महीने का होना चाहिए. बात सही है आपकी. तो हम अगर अगर 31 से वो गिनते तो एक महीना होना चाहिए था ना. हाँ सर वही तो मतलब लॉजिक लगाया अगर. हाँ तो एक महीना होना चाहिए, फर्स्ट केस में वो फर्स्ट से ही उन्होंने किया है वो. ठीक है, और सेकेंड केस में जो उन्होंने किया है वो इससे किया है. तो दोनों का लॉजिक कंसिस्टेंट नहीं है, इसीलिए आप लोग जो है यू कैन डू वन ऑफ मतलब them. सर कोई भी मींस एनी वन ऑफ देम विल बी करेक्ट ना. या गो बाय एनी वन और 3 मंथ्स गो बाय वन अजम्पशन. ओके, सो इफ यू आर गोइंग बाय फर्स्ट से जा रहे हो जैसे ये है, तो जैसे मैं बोल रहा हूँ आप इसको 3 ले लो, इसको 3/12 ले लो बाय द सेम लॉजिक. सर मैंने भी यही किया था तो वही डाउट हो रहा था कि मैट में क्या किया. करेक्ट है, नहीं इसमें बस यही है, देखिए इसमें अजम्पशन आता है क्योंकि जैसे मैंने बोला कंपनी के ऊपर है कि वो एक से लेना चाहता है कि जो लास्ट डेट है एंड डेट से लेना चाहता है. अब आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल है, ठीक है, वो हमको कुछ टाइम देते हैं और जो व्हेनेवर उसके ऊपर जब चार्ज करते हैं उस डेट के बाद आता है. ठीक है, शेयर्स वेयर्स में एक ड्यू डेट अलग होता है, एक ग्रेस पीरियड होता है. ठीक है, ग्रेस पीरियड में आपको कुछ चार्ज नहीं करते, लेकिन आप उसके आगे बढ़ गए तो आपको ग्रेस पीरियड का ये नहीं मिलता है, एडवांटेज नहीं मिलता, क्योंकि वो सिर्फ आपकी सुविधा के लिए बढ़ाया गया है. ठीक है, वो आपका राइट नहीं है इससे. तो ऐसा होता है, मतलब फॉर डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन ये अपने पर्सनल रूल्स है. ठीक है, ये अकाउंटिंग रूल्स नहीं. आप इंटरेस्ट कैसे चार्ज करना चाहते हो आपके ऊपर. अब चार्ज करने के बाद आप अकाउंट कैसे करते हो, हमारा प्रॉब्लम है एज अकाउंटेंट्स. ठीक है, चार्ज कैसे करना है वो जो डिसीजन मेकर्स है उनका काम है. ठीक है, सो बेसिकली दिस पॉइंट इज क्लियर फॉर एवरीवन. इन द फर्स्ट केस व्हाट आई हैव डन इज वी हैव टेकन 2%. इन द सेकंड केस यूजिंग द सेम लॉजिक वी हैव डन 3%, बट इन योर स्टडी मटेरियल दिस हैज बीन टेकन एज 2%. ठीक है, बट गोइंग बाय द सिमिलर लॉजिक फॉर बोथ दिस शुड हैव बीन 3%. ठीक है, तो मैंने ये आपको बता दिया, दिस इज द केस. सो नाउ चलो विल गो अहेड नाउ विथ योर जर्नल एंट्रीज. तो व्हाट यू विल डू, सबसे पहले ये मान के चलेंगे कि देयर इज नो बैंक अकाउंट. ठीक है, सो फॉरगेट दिस. नो नो नॉट दिस, बैंक अकाउंट आई हैव प्रिपेयर्ड डाउन. ओके ठीक है, सो फर्स्ट इज, चलो बैंक अकाउंट हम अभी इसकी नरेशन की बात नहीं करेंगे. ठीक है, नरेशन वगैरह आपको अच्छी तरह आ गया होगा क्या करना है. जैसे मैंने बोला था शेयर कैपिटल, वेर एवर शेयर कैपिटल इज देयर राइट अ रेफरेंस टू बोर्ड रेजोल्यूशन नंबर. बस वही एक पॉइंट है, बाकी अपने वर्ड्स में आप लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं. सो अभी बैंक के एंट्रीज जो है ये हमारे पेड वाले एंट्रीज, ये सारे चारों आपके ऐसे कैसे आपके कैश बुक में आ जाएंगे एक्चुअली. ओके, तो इसमें देन बैंक अकाउंट डेबिटेड टू शेयर एप्लीकेशन. ठीक है, फिर बाद में जो सेकेंड एंट्री है शेयर एप्लीकेशन डेबिटेड 1,20,000. ठीक है, देन शेयर कैपिटल में जाएगा 1,05,000 वाला. ठीक है, देन जो है ये है अलॉटमेंट के साथ जो एडजस्ट हो रहा है वो राइट. सो अलॉटमेंट में यू हैव ऑलरेडी क्रेडिटेड 10,000. जब अलॉटमेंट हम डेबिट करेंगे, वट एवर जो हमारा अलॉटमेंट अमाउंट हमारा डेबिट होगा ना, ये ड्यू 1,50,000, उसमें ये 10,000 ऑलरेडी क्रेडिटेड है. जब मिलेगा हमको वो एंट्री 1,40,000 से होगी. ओके,
क्योंकि 10,000 आपने पहले ही यहाँ क्रेडिट करके रखे हो अलॉटमेंट को. ओके, देन बैंक अकाउंट सेम जो है रिफंड है, दिस इज रिफंड. तो अकॉर्डिंगली आप लिख लेना उसका सैल्यूटेशन क्या क्या, ठीक है, नरेशन जो है. देन अब अलॉटमेंट की ड्यू एंट्री, ठीक है, इज सेम इक्विटी शेयर अलॉटमेंट टू इक्विटी शेयर कैपिटल, प्रीमियम नहीं है, देयर इज नो प्रीमियम. Then bank account debited, ये सिर्फ 1,40,000 से, ये मैं बोल रहा था कि 10,000 is already credited, ठीक है. Then आपका equity share allotment अभी total close हो गया है, 1,40,000 यहाँ से credit हुआ, ऊपर हमने 1,40,000 credit किए थे, ठीक है. इस तरह से now this entry is closed now, allotment account is closed with this. फिर first call सारी due entries देखिए ऊपर क्या क्या है, 1,00,000, 1,00,000, and then डेट्स थोड़ा आप देख लेना, देख के आप लिख लेना इसमें, तब रिटर्न जा जाए है, पूरा मैंने उतना क्लोजली नहीं लिखा. ओके, सो बेसिकली आप डेट्स में क्या, आपको व्हाट यू हैव टू फॉलो कि एंट्री जो है, जो पेमेंट एंट्री है, व्हेनेवर यू आर गेटिंग, वो आपको लिखना है. और जो भी ड्यू नेचर की एंट्रीज है, ठीक है, वो जब ड्यू हो रही है तब आपको लिखना है, ठीक है. बस दो ही आपको क्लासीफाई करना है डेट्स लिखने में, ड्यू की एंट्री है जब ड्यू होती है तब लिख देना है, और जो पेमेंट की एंट्री जिस डेट में मिल रही है बता रहे हैं वो लोग, वो डेट डाल देना है बस, और कुछ नहीं, ठीक है. ओके, सो देन नेक्स्ट इज बैंक अकाउंट. आपको फर्स्ट कॉल मिला 97,000, जो बैंक में जो जो है वो आपको लिखते जाना है, ये कॉल्स इन अरियर्स, ये नहीं दिया उसने, ठीक है. तो ये फर्स्ट कॉल, यस शिवम सर, जैसे मतलब यहाँ पे कुछ क्लासिफाई नहीं किया हुआ है कि कब रिसीव है, तो जैसे इन्होंने बता दिया है कि जो कॉल्स मेड हुए थे वो एक 1 जुलाई को हुए थे फर्स्ट कॉल, और जो सेकंड एंड फाइनल कॉल हुआ था वो 1 अगस्त को हुआ था. तो क्या सर हम इसको एज्यूम करें कि इसका मतलब जस्ट 1 अगस्त से पहले, मतलब जून के लास्ट महीने में रिसीव हो गया, ऐसा कुछ, क्योंकि रिसीव की तो कोई एंट्री दी नहीं है कि किस डेट को रिसीव हुआ है. फर्स्ट कॉल अमाउंट जो हुआ था जुलाई में, फिर उन्होंने दो डेट दिए, एक जुलाई का डेट दिया, एक अगस्त का डेट दिया, मतलब कॉल ड्यू के, तो इसका मतलब उसी महीने में, या फिर ऐसा कोई रूल है कि 30 नहीं, नहीं, ऐसा रूल नहीं है. देखिए बस इतना हमको ये देखना है कि आपके पास जो लास्ट डेट दिया है ना ऊपर, वहां तक के आपके पास लीवे है अजम्पशन का, ये जो आपका इस उसके अंदर में आपको अज्यूम करना है, जहाँ एग्जैक्ट डेट दे दिया है वहां दे दिया है, लेकिन अदरवाइज ये जो है ना, ये आपका पेमेंट के लिए ये दायरा है, जो जो दे दिया है बोल रहा है वो, इतना बोल रहा है वो 31 जुलाई के अंदर दिया है, वो ये नहीं बता रहा है आपको 31 को दिया कि 20th को दिया कि 15th को दिया. ओके, तो ये सब चीज के अलावा आप अलग अलग डेट तो आप अज्यूम नहीं कर सकते है ना, तो कभी लास्ट डेट डाल के कर देना एंट्री. ओके, कि ये डेट में मिला है. सो रियल सिचुएशन में क्या होता है, आपको हर महीने हर रोज थोड़ा कुछ ना कुछ मिलता है, कि नहीं, बस ऐसा नहीं होता कि एक दिन में सब मिल जाए, ठीक है, राइट. सो बेसिकली व्हाट आई सेड हियर इज इन दिस केस कि फॉर पेमेंट डेट, द डेट विच यू राइट, जस्ट गो विद द लास्ट डेट एंड राइट द पेमेंट थिंग्स, बिकॉज सी रियल पेमेंट दे हैव नॉट गिवन यू द डेट, सो इट कैन बी 31st जुलाई, इट कैन बी 25th जुलाई, इट कैन बी 20th जुलाई, राइट. जस्ट गो विद वन डेट, ठीक है, सो दैट इज फाइन. Can just say that assumed payment date 31st July. That's all. ठीक है. और एक चीज है कि ये सब जो आप लिखते हो यहाँ, जो भी डेट्स अपने लॉजिक से आप अपने को लिखना है वो अलग बात है, लेकिन जो जो ज्यादा इंपॉर्टेंस है वो आपके एंट्रीज का है. डेट्स का रेलेवेंस सिर्फ आपका ये कैलकुलेट करने के लिए, इंटरेस्ट अरियर्स वगैरह, ठीक है. So you can join me back at 7:45 now, ठीक है, वहां हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, 7:45 को ज्वाइन बैक करें आप लोग. ओके.